हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, ज़रूरी सूचना देना चाहूँगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं एक विज्ञापन लगा हुआ है। ये विज्ञापन है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जारी किया गया। आप देख सकते हैं 04/2019 जो कि अपनी विज्ञापन संख्या है वो है 04/2019। इसमें यूपी ट्रिपल एससी का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था। जिस भी विद्यार्थी ने इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई किया है उसके लिए सूचना बहुत ज़रूरी है कि उसका एग्ज़ाम जो कि टाइपिंग टेस्ट है वो करवाया जाएगा 23 जून 2021 को। आपको जो एडमिट कार्ड होगा और जहां पर मतलब जो परीक्षा केंद्र होगा उन दोनों की सूचना आपको दे दी जाएगी ईमेल आईडी के और आपके मोबाइल नंबर पे इन्फॉर्मेशन भेजकर। तो इसी प्रकार की सटीक जानकारी के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरा नाम है चेतन। थैंक यू सो मच। बाय बाय, टेक केयर।